हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने चैनल मेडिसिन इंक्वायरी में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं हम एक ऐसी टैबलेट जो सूखी खांसी के लिए है, जो काफ़ी इफ़ेक्टिव है और इसका असर भी बहुत ही बेहतरीन है। जो सूखी खांसी, जिन लोगों का गला सूखता हो, बार बार सूखी खांसी आती हो बार बार, जिसके कारण उन लोगों के लिए। तो चलिए दोस्तों, मेरे हाथ में आप देख रहे हैं ग्लेनमार्क कंपनी का एलेक्स टैबलेट है, जिसका सॉल्ट है डेक्सोमिथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड लोजेंजिस 5 मिलीग्राम टैबलेट है। दोस्तों ये टैबलेट एक चूसने की टैबलेट है। इस टैबलेट को आप चूसने से आपके गले में इरिटेशन वगैरह, जो गले में खराश है, सूखी खांसी है, वो ठीक हो सकता है इससे। और इस टैबलेट का जो इस्तेमाल है, आप दिन में 3 बार ले सकते हैं, 4 बार ले सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। जब इसकी जरूरत हो, आपको बार बार खांसी की ऐसी नौबत आए, इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इस टैबलेट के साथ जिन लोगों को डायबिटिक पेशेंट है, उनके लिए भी खास तरह की ये टैबलेट बनाई गई है। आप देख सकते हैं मेरे साथ में शुगर फ्री टैबलेट है। इसका फॉर्मूला भी सेम है, पर ये शुगर फ्री है। दोस्तों इस टैबलेट का जो एमआरपी, शुगर फ्री टैबलेट की एमआरपी के बारे में बात करें, इस टैबलेट का एमआरपी जो है 93 रुपीज़ है। और जो नॉर्मल वाली टैबलेट है उसका एमआरपी जो है 93। इसका भी दोनों का एमआरपी दोनों बराबर ही है। टैबलेट को आप इंडिया में कहीं से भी बड़े ही आसानी से इस टैबलेट को ले सकते हैं। इन टैबलेट का सिरप भी आता है, वो खांसी के लिए अलग अलग है, उसमें भी ऐसी है। सूखी खांसी के लिए है, डेक्सोमिथोर्बिन के साथ में और भी कम्बिनेशन उसमें ऐड होते हैं। तो आप वो ज़्यादा आपको दिक्कत है, आप तो लिक्विड भी ले सकते हैं। और आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, कोई आपके पास में कुछ सिरप रखने की जगह नहीं है, जो आप पॉकेट में भी इस टैबलेट को बहुत ही आसानी से कैरी कर सकते हो। तो दोस्तों इस टैबलेट के डोज के बारे में मैंने बात बता दिया मैंने, और इस कंपनी के बारे में भी बता दिया, और इस टैबलेट के सॉल्ट के बारे में भी बता दिया। दोस्तों अब आपकी बारी है, तो प्लीज़ दोस्तों जो मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, जो पुराने हैं वो लाइक कर दें, शेयर करें। और मैं आपके लिए ऐसे और वीडियो बनाता रहूँगा और बनाता रहूँगा। धन्यवाद।